प्लम्बिंग वर्क और इलेक्ट्रिक वर्क का हम पाइपलाइन दिखा रहे हैं। ये टंकी हो गया 1000 लीटर प्रिंस का। यहाँ किचन रूम हम इंटर कर रहे हैं। किचन रूम में यहाँ पे है ऊपर का पाइपलाइन का कनेक्शन, इलेक्ट्रिक यहाँ चल जाएगा, वहाँ से उस साइड निकल जाएगा। ये है वाटर लाइन पाइप।